નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો સ્પાર્ક ટુડે ન્યૂઝ નર્મદાના તિલકવાડા તાલુકાના નાનકડા ગામની દીકરી સાયમા ઠાકોરનું નેશનલ લેવલ મહિલા ક્રિકેટ ટીમમાં સમાવેશ થયો છે મળતી માહિતી અનુસાર નર્મદા જિલ્લાના તિલકવાડા તાલુકાના નાનકડા એવા નલિયા ગામની દીકરી સાયમા ઠાકોર કે જેને નાનપણથી જ ક્રિકેટનો શોખ હતો તેને શરૂઆતમાં ફૂટબોલથી કરિયરની શરૂઆત કરી હતી પરંતુ ક્રિકેટમાં તેઓને વધુ રસ હોવાથી શૈમા ઠાકોર જિલ્લા લેવલથી ક્રિકેટની શરૂઆત કરી સ્ટેટ લેવલે પહોંચી નેશનલ લેવલે મહિલા ક્રિકેટ ટીમમાં સિલેક્શન થતાં જિલ્લા વાસીઓમાં ખુશી લાગણી છવાઈ હતી આજરોજ શૈમા ઠાકોર નલિયા ગામે પહોંચતા ગામ લોકો દ્વારા ફૂલહાર પહેરાવી અભિનંદન પાઠવ્યા હતા મેં અબી રીસેન્ટ મે ઇન્ડિયા બોર્ડ પ્રેઝન્ટ 11 કે લિયે રિપ્રેઝન્ટ કિયા મેને અને જસે મેને પહેલે ફૂટબોલ થી સ્ટાર્ટ કિયા થા ઓર અબી ધીરે ધીરે ક્રિકેટ મે उसके बाद इतना हम मुंबई में रहते अभी उतना फाइनेंशियल क्राइसिस जब आया था तभी फुट तभी फुटबॉल से क्रिकेट में थोड़ा एक्सपेंसिव गेम है वो भी तो उतना मुझे बैटर बनना था बैटर कीपर तो अभी बॉलर्स के लिए उतना एक्सपेंस होता नहीं है तो सिर्फ एक शूज़ लगते हैं तो उसके बाद फिर जैसे शुरू हो गया जर्नी आ, और अच्छा है कि बहुत स्ट्रगल जो था वो अभी अगर देखे तो फिर आ, अच्छा लगता है देखने के लिए कि जो भी हुआ अच्छे के लिए होता है वैसे और अभी जहाँ देख रही हो खुद को तभी ऐसे मम्मी मेरे अम्मी अबू जो है उन्होंने बहुत सपोर्ट किया मेरी बहन ने बहुत सपोर्ट किया मुझे तो अभी आगे जाके अच्छा हो बस दुआएं उनकी साथ में और जितने भी छोटे बच्चे जिन्होंने क्रिकेट खेलना है उनको बस ये ही कि मेहनत करते रहना और बस बिलीव करते रहना खुद के ऊपर और अब आधा काम वही हो जाता है आप लोगों अभी आप इंडियन महिला क्रिकेट टीम में सिलेक्ट हुए तो आपको कैसा लग रहा है अभी पहले तो बिलीव नहीं हो रहा था मेरे को बट अभी जहाँ धीरे धीरे बिलीव हुआ जहाँ में हमने सारी सीनियर प्लेयर्स से जो इंडियन टीम ऑलरेडी रिप्रेजेंट करते हैं हरमनप्रीत कौर स्मृति मंदना जेमिमा रोड्रिक्स तो उन लोगों के साथ जैसे हमने ड्रेसिंग रूम शेयर किया वो जो एक डर रहता है एक नर्वसनेस रहती है वो काफ़ी अच्छी वाली थी बहुत मजा आया वो चीज़ करने उन्होंने वैसे फील नहीं करवाया कि हम नए लोग हैं तो वो एक टीम की तरह थे एक एक्सपीरियंस अच्छा था उनको काफ़ी चीज़ें हमने पूछी हमने बहुत सारी चीज़ें क्लियर की उनके साथ में और वो बहुत हेल्पफुल है हमें आगे क्योंकि उनको इतना एक्सपीरियंस है वो हम हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है आगे के लिए अच्छा कल ईद है ईद के लिए आप देशवासियों को कोई संदेश देना चाहोगे नहीं मैं तो बस ईद मुबारक कहना चाहूँगी और बस एक दूसरे के लिए बनाए रखे जो अच्छा है और अच्छा सोचे एक दूसरे के बारे में